हेलो गाइस, आप लोग कैसी हो। फिर से एक वीडियो लेके आ गई है। आप लोग देख पा रहे हो मेरा पास एक क्लास डी एम्पलीफायर है जो कि 2 in 1 है। आप लोग देख पा रहे हो मेरे हाथ में जो है क्लास डी एम्पलीफायर है। इस बोर्ड का पहले से चैनल में वीडियो है, आप लोग जाके चेक कर सकते हो। इस बोर्ड में आज हम लोग सोनी का गुफर और सोनी का स्पीकर कनेक्ट करेंगे और इसका साउंड कैसा है वो देखने वाले हैं। तो इस बोर्ड का बारे जो डिटेल्स है ऑलरेडी हम इसका वीडियो बना चुके हैं, आप लोग जाके चैनल में जाके चेक कर सकते हो। और इसका आज हम लोग सोनी में सेटिंग करके, सोनी गुफर और स्पीकर में सेटिंग करके इसका साउंड टेस्ट करने वाले हैं। और उससे पहले फिर भी इस बोर्ड का बारे थोड़ा जान लेते हैं। देखो यहाँ पर पहला नंबर इसका वॉल्यूम होता है, यहाँ पर ट्रैवल होता है और दोनों जो है ट्रैवल है और दोनों बेस है। तो यहाँ पर बेस और ये वाला जो होता है बेस फ्रिक्वेंसी होता है और ये वाला ट्रैवल होता है, ये वाला ट्रैवल फ्रिक्वेंसी होता है और ये वाला मेन वॉल्यूम होता है। और बटन में ये वॉल्यूम में बटन सिस्टम भी है, ऐसा पुश कर सकते हो, ठीक है, ऐसा करके पुश कर सकते हो। आप लोग देख पा रहे हो पुशिंग सिस्टम है। देखोगे तो यहाँ पर आप लोग 12 से लेकर 24 वोल्ट तक इन कर सकते हो सॉकेट का थ्रू, पर यहाँ पर वायर का थ्रू भी आप लोग यहाँ पर 12 से लेकर 24 वोल्ट इन कर सकते हो। और यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हो राइट वाला स्पीकर है और यहाँ पर लेफ्ट वाला स्पीकर है और यहाँ पर बेस है और यहाँ पर आक्स दिया हुआ है, जो कि आक्स कॉर्ड इसमें डालने से ही ऑटोमेटिकली आक्स मोड में चला जाता है। तो यहाँ पर इसका पीछू साइड में आप लोग देखोगे तो इसका पूरा डिटेल्स यहाँ पर दिया हुआ है। आप लोग देख पा रहे हो यहाँ पर दो स्पीकर 4 ohms का है और सब ऊपर जो है 3.4 ohms का है। मतलब यहाँ पर आप लोग सब ऊपर जो है 100 वाट है और एक पर डीसी 12 से लेकर 24 वोल्ट तक चलेगा इसमें से। और आप लोग को बताऊँगा, आप लोग अच्छा पावर सप्लाई यूज़ करेंगे, इसमें 24 वोल्ट यूज़ करें 10 एम्पियर तक, तो आप लोग को साउंड बहुत ही बढ़िया मिलने वाले हैं। चलो अब इसको सेटिंग करता हूँ और सेटिंग करके आप लोग को साउंड टेस्ट कराता हूँ। और उससे पहले आप लोग को हम दिखाऊंगा यहाँ पर कौन सा स्पीकर और कौन सा गुफर यूज़ करने वाले हैं। ये सोनी का है और इसका 2 स्पीकर है और ऊपर में 2 स्पीकर रखा हुआ है। ये वाला डीवीडी साउंड सिस्टम में आता है, तो इसका डीवीडी का जो मदरबोर्ड है जल चुका है। इसका डीवीडी में जो साउंड बोर्ड रहता है वो जल चुका है और वो भी लगभग क्लास डी एम्पलीफायर ही होता है, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग स्पीकर को कनेक्ट करेंगे। तो हम लोग यहाँ पर पावर को भी दे चुके हैं। अभी हम लोग साउंड को टेस्ट करेंगे और यहाँ पर पावर सप्लाई में लाइन दे देता हूँ। तो देखो गाइस, यहाँ पर हम लोग का जो क्लास डी एम्पलीफायर है चालू हो चुका है यहाँ पर, ठीक है। तो इसमें इसको अब साउंड प्ले करूँगा। तो गाइस इसको हम फटाफट कनेक्ट कर लेते हैं अपना मोबाइल से, उसके बाद आप लोग को साउंड टेस्ट करके दिखाऊंगा। देख पा रहे हो गाइस, यहाँ पर कनेक्ट कर चुके हैं और ब्लूटूथ भी कनेक्ट कर चुके हैं। अब साउंड प्ले कर रहा हूँ। बोर्ड में कोई भी नॉइज़ नहीं है, ज़रा से भी हमिंग नहीं है, कोई भी नॉइज़ नहीं है। साउंड प्ले कर दिए गाइस।
हेलो गाइस, आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।